क्या आपको लगता है कि अपनी हड्डियों को चटकाना आपके लिए नुकसानदायक है? फिर से सोचिए। बहुत से लोगों का मानना है कि इससे गठिया या जोड़ों की समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन यह सिर्फ एक मिथक है। जब आप अपनी हड्डियों को चटकाते हैं तो न ही आपकी हड्डियों को कोई नुकसान होता है और न ही इससे कोई लंबी अवधि की परेशानी होती है। असल में ये सब आपके जोड़ों के अंदर मौजूद गैस के बुलबुलों के कारण होता है। ये बुलबुले प्राकृतिक रूप से सिनोवियल द्रव में बनते हैं और जब ये फूटते हैं तो वही आवाज सुनाई देती है। ये बस गैस के निकलने की एक सामान्य प्रक्रिया है, बिल्कुल सुरक्षित और बेहद सुकून देने वाली। तो अब देर किस बात की, मजे से अपनी उंगलियां चटकाइए और इस संतोषजनक एहसास का आनंद लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना मत भूलें।